तो हेलो दोस्तों, एक बार कहते ये लम्बू यहाँ पे ना रहा था, तो ये पीछे से बना होता है, इसकी पैंट उतारने की कोशिश कर लेता है। ये इसके दोनों कपड़े उतार कर पीछे ले जाता है और पीछे से आता है और इसके ऊपर शैम्पू की डालने लग देता है। शैम्पू डालने के बाद इसकी पैंट पहनने लगता है। पैंट पहनने के बाद ये दोबारा शैम्पू डालने आता है तो कुछ ऐसा हो जाता है। जिसे देख रहा है बहुत ज़्यादा चौंक हो जाओगे। उससे पहले अगर आप अपने फोन से तो अपने पापा से प्यार करते तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। फिर इसके ऊपर शैम्पू डाल देता है और पीछे से वापस चल जाता है और इसकी शर्ट पहनने लगता है। शर्ट पहनने के बाद ये एक बार फिर से आता है, उसके ऊपर शैम्पू की बोतल डाल देता है। शैम्पू की बोतल डालने के बाद ये फिर से जाता है, उसके जूते पहनकर दोबारा फिर से आते हैं। ऐसा 2-3 बार करता है और यहाँ से इसके कपड़े चुरा कर भाग जाता है।